अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, कैसे हैं आप सब। आई होप अल्लाह के फजल करम से आप बिल्कुल ठीक होंगे। आज आपके साथ मैं जो रेमेडी शेयर करने वाली हूँ वो है जी, आपका गला खुश्क है या आपका गला ख़राब है या गले में ख़राश है या किस तरह भी आपका गला ख़राब है या गले में आपको भारीपन फील हो रहा है, उसके लिए ये रेमेडी बहुत ज़बरदस्त है। इसको आप इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह पहले दिन ही आपको गले में ख़राश और गले की ड्राइनेस बिल्कुल ठीक हो जाएगी। उसके लिए आपको जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो है जी, हाफ़ स्पून आपने ब्लैक पेपर लेनी है। इस तरह आपने इसको पीस लेना है, ठीक है। अच्छे तरीके से इसको आप पीस लीजिएगा। और 1 चम्मच आप लेनी है जी हनी, ठीक है। ये हालिस है, ये ऑर्गेनिक हनी है, ठीक है। ये आप ले लें 1 चम्मच। तो बस आपने क्या करना है कि हनी के ऊपर आपने ब्लैक पेपर को डाल देना है। इस तरह हम इसके ऊपर डाल देंगे, ठीक है। इस तरह बस आपने इसको ले लेना है और साथ में आप लेंगे जी 1 गिलास नीम गर्म पानी।